ट्रांसमिशन इनपुट स्पीड सेंसर अगर खराब है तो किस तरह से पता चलेगा? किसी भी तरह का सेंसर खराब होने की सूरत में गाड़ी की चेक लाइट ऑन होगी, OBD2 स्कैनर लगाने के बाद आपको पता चलेगा कि एक्चुअली प्रॉब्लम जो है वो किस जगह के ऊपर है। गाड़ी की जो गियर शिफ्टिंग है उसमें प्रॉब्लम आएगा। मल्टीमीटर के जरिए आप इस सेंसर को चेक कर सकते हैं कि इसकी आउटपुट कैसी है। गाड़ी का जो RPM है इंजन का, इसको भी स्पीडोमीटर के ऊपर चेक किया जा सकता है। इसके अलावा जब गाड़ी चलाएंगे तो जो गाड़ी का ट्रांसमिशन होता है, गियर होता है, ये ओवरहीट हो जाएगा। ये आपको बड़े आराम से पता चलेगा। अगर एक बंदा अपनी गाड़ी यूज कर रहा है तो उसको ये पता चल जाएगा कि मेरी गाड़ी का जो गियर है वो ओवरहीट कर रहा है। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 033547777763 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।